सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जब आप स्ट्रीम करते हैं तब आप अपने स्ट्रीम में डबल वॉइस होती है और हीजिंग की साउंड होती है, सिंपली आप उसको रिमूव कैसे कर सकते हैं। आपको करना क्या है, अपनी सेटिंग्स में जाना, सेटिंग में जाके जो आपका सर्च का ऑप्शन है उस पर आपको रीस्टार्ट सर्च करना है। रीस्टार्ट सर्च करके आपको जो डिलीट कैच एंड रीस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उसको ओके करके रीस्टार्ट कर लेना है। और जब आप अपना रीस्टार्ट कर लोगे, सिंपली पहले मेरे को भी ये प्रॉब्लम आती थी, फिर मेरे को इसका सोल्यूशन मिल गया। आपको करना क्या है, आपको अपने ऑडियो इनपुट कैप्चर पे जाना है, फिल्टर्स पे जाना है। फिल्टर्स पे जाके जो 4 चीज़ें हैं वो ऐड करनी है। इसमें आपको गेन ऐड करना है, नॉइस सप्रेशन ऐड करना है, नॉइस गेट ऐड करना है, नॉइस कंप्रेसर ऐड करना है। ये 4 चीज़ें, गेन, नॉइस सप्रेशन, नॉइस गेट, कंप्रेसर, ये 4 चीज़ें आपको ऐड करनी है। ऐड करने के बाद बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद आपको मिक्सर पे जाना है। मिक्सर पे जाके आपका जो डेस्कटॉप ऑडियो है उसको अपने मॉनिटर एंड आउटपुट पे क्लिक करना है, ओके कर देना है। और जो ऑडियो आउटपुट कैप्चर है मॉनिटर ऑफ, ऑडियो इनपुट कैप्चर है मॉनिटर ऑफ रखना है। उसके बाद आपको सिंपली करना है कि अपने साउंड सेटिंग्स में जाना। साउंड सेटिंग में जाके जो आपका अपना साउंड कंट्रोल पैनल है उस पर जाना है। आपको प्लेबैक पे जाना। प्लेबैक पे जाके जो आपका एडवांस ऑप्शन पे जाना है। ऑप्शन में जाके आपको रिस्टोर डिफॉल्ट कर देना है। इसको यहाँ से आपको इसको रिस्टोर डिफॉल्ट कर देना है। और रिकॉर्डिंग में भी आपको अपने माइक्रोफोन पे जाके एडवांस पे जाके रिस्टोर कर देना है। रिस्टोर करने के बाद आपको बैक आना है और एक बार अपनी वॉइस रिकॉर्ड करके देखनी है, आपको अपने रिजल्ट्स मिल जाएंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर देना, यार सब्सक्राइब कर देना, कमेंट कर देना कैसी लगी वीडियो, और अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना। थैंक यू।